हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब। आशा करते हैं कि आप सब अच्छे होंगे और आप इसी तरीके से स्वस्थ और अच्छे बने रहें। इसीलिए मैं आपके लिए एक अदरक वाली रेसिपी लेके आई हूँ, जो बहुत ही कम समय में और बहुत ही कम खर्चे में आसानी से बन जाती है और बहुत ही फ़ायदेमंद है, क्योंकि इससे सर्दी जुकाम बुखार हमेशा दूर रहते हैं। जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि सर्दियों का आगमन हो चुका है और सर्दियों में सर्दी जुकाम बुखार तो लगे ही रहते हैं। तो इन सब चीज़ों से आपको बचाने के लिए मैं यहाँ पर अदरक की एक बढ़िया सी रेसिपी लेके आई हूँ और यकीन मानिए ये खाने में भी काफ़ी टेस्टी होती है और बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आती है। तो फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमने अदरक की रेसिपी बनाने के लिए लगभग 200 ग्राम अदरक को लिया है। अब हम अदरक को पानी से खूब अच्छे से साफ़ कर लेंगे ताकि इसकी मिट्टी सब निकल जाए, क्योंकि अदरक में काफ़ी मिट्टी होती है, इससे हमारी रेसिपी ख़राब हो सकती है। इसीलिए हम इसे पहले से ही साफ़ कर लेंगे खूब अच्छे से। हमें इसकी अंदर से भी मिट्टी को निकाल देना है। ये बीच बीच में जो दिख रही है, इसको हम ब्रश से साफ़ करते हैं। ब्रश से हम इसको साफ़ करेंगे तो सारी मिट्टी इसकी साफ़ हो जाएगी। इसे हमें खूब अच्छे से पहले से ही साफ़ कर लेना है। ये देखिए, इस तरीके से हमें अदरक की गांठियों को तोड़ तोड़ कर इसकी मिट्टी को साफ़ कर लेना है। यहाँ पर हमने सारी अदरक साफ़ कर ली है। ये देखिए पानी कितना गंदा निकला है। अभी हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अभी हम इसको एक बार और अच्छे पानी से धुल लेते हैं। अब हमें इसमें ब्रश नहीं लगाना है। इसी तरीके से हमें सिर्फ सादे पानी से एक बार और साफ़ कर लेंगे। ये देखिए बिल्कुल साफ़ हो चुकी है अदरक। अब हम इसे फिर एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए अदरक अच्छे से साफ़ हो चुकी है। चलिए अब हम इसको गैस पर भून लेते हैं। गैस की फ्लेम को हमने ऑन कर दिया है। इसमें हम पूड़ी तलने वाली बड़ी कंछल रखेंगे। अगर आपके पास स्टैंड है भूनने वाला तो आप स्टैंड पे भी इसे भून सकते हैं। फिलहाल हमने यहाँ पर इसे पूड़ी तलने वाली कंछल में भूनेंगे। अगर आपके पास ये भी नहीं है तो आप गैस से भी इसे आसानी से भून सकते हैं। कुछ देर बाद में ही अदरक भुनने लगेगी थोड़ी थोड़ी। कुछ ही देर बाद में अदरक थोड़ी थोड़ी भुनने लगी है। इसको हम हाई फ्लेम पर ही भूनेंगे। ये देखिए अदरक में थोड़ा थोड़ा सा कालापन भी आ चुका है ऊपर। इसको हम चिमटे की सहायता से पलट पलट कर थोड़ा सा और भून लेंगे। इस तरीके से अगर हम भूनेंगे तो हमारी अदरक बहुत ही अच्छे से भुन जाएगी। फ्रेंड, अदरक हमारी लगभग भुन चुकी है। अदरक को हमें भूनने में लगभग 2.5 से 3 मिनट लगे हैं। तो फ्रेंड, फाइनली हमारी अदरक भुन चुकी है। इसे हमने एक प्लेट में निकाल लिया है। अभी हम एक एक करके सारी अदरकों का छिक्कल जो है वो सब हटा देंगे। छिक्कल इसका जल चुका है, इसलिए हम छिक्कल को हटा देते हैं। आप देख सकते हैं अदरक कितनी बढ़िया तरीके से पक चुकी है। इस तरीके से हम अपनी सारी अदरक को साफ कर लेते हैं। ये देखिए अदरक को हमने बढ़िया तरीके से साफ कर लिया है। इसके ऊपर जितने भी छिक्कल थे वो हमने चाकू से निकाल लिए हैं। लेकिन अभी हम इसको एक बार धुल देंगे ताकि इसमें जो काला कालापन आ चुका है वो इसमें साफ हो जाए। ये देखिए हमने इसको अच्छे से धुल लिया है। भूनने के बाद अब हम इसे एक जार में डाल के पीस लेंगे। एक बढ़िया सा पेस्ट बना लेंगे पीस कर। अदरक को हमने पीस लिया है। ये देखिए अदरक की मात्रा कम थी, इस वजह से हमने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको पीसा है। अदरक का खूब अच्छा वाला पेस्ट अब बनके रेडी हो गया है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। इस तरीके से हमें बारीकी से ही अदरक का पेस्ट बनाना है
तभी हमारी बढ़िया सी रेसिपी तैयार होकर बन पाएगी। ये देखिए अदरक का पेस्ट अब बन चुका है। चलिए अब हम अपनी रेसिपी को बनाते हैं। अदरक की बढ़िया सी रेसिपी बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक कढ़ाई ली है, जिसको हमने हाई फ्लेम पर गैस पर गर्म कर लिया था। अब हम अपने अदरक के पेस्ट को कढ़ाई में डाल देते हैं और चलाते हुए इसे अच्छे से हम और पका लेते हैं, क्योंकि इसमें जो पानी है वो अच्छे से जल जाए और अदरक सूख जाए थोड़ी थोड़ी सी। इस तरीके से हमें हाई फ्लेम पर अदरक को अच्छे से सुखा लेना है। ये देखिए थोड़ा थोड़ा सा ड्राई होने लगा है अदरक का पेस्ट। अदरक का पेस्ट कुछ ही देर बाद पूरी तरीके से ड्राई हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे गुड़। गुड़ हमें यहाँ पर लगभग 3 से 350 ग्राम लेना है, क्योंकि अदरक हमने 200 ग्राम ली थी, तो गुड़ की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा होनी चाहिए। अब हम इसको डाल देते हैं। गुड़ को हमें खूब महीन महीन करके डालना है, ताकि ये अच्छे से मेल्ट हो जाए। गुड़ को हमने डाल लिया है। अब हम इसको मेल्ट कर लेते हैं। कुछ ही देर बाद गुड़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अब हम इसको चलाते हुए खूब अच्छे से लगभग 2 से 2.5 मिनट पका लेंगे। यहाँ पर हमने जो गुड़ डाला है, इससे इस रेसिपी में काफ़ी अच्छा स्वाद आता है और इससे हमारे पेट का डाइजेशन भी अच्छा होता है और इससे हमारा इम्यून सिस्टम भी स्ट्रांग होता है, जिससे कि हम जल्दी जल्दी बीमार नहीं पड़ते हैं। और यकीन मानिए ये खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है और बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आती है। अगर आपने बच्चों को एक बार खिला दिया तो आपसे ये वो बार बार मांगेंगे। तो फ्रेंड ये देखिए अच्छे से पक चुका है। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड कर देते हैं। यहाँ पे हमने दरदरी कुटी हुई काली मिर्च डाल दी है, आधा चम्मच अजवाइन डाल दी है कुटी हुई। अब हम इसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे। काला नमक हमने यहाँ पर यूज किया है, हमें यहाँ पर सिर्फ काला ही नमक डालना है। और 1 चम्मच देसी घी डाल देते हैं हम यहाँ पे और हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अच्छे से पक चुका है, तली में भी अब ये अच्छी चिपक नहीं रहा है। अदरक और गुड़ का मिक्सचर अब रेडी हो चुका है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। याद रहे हमें इसे एक स्टील के ही बर्तन में निकालना है। तो फ्रेंड अदरक और गुड़ की रेसिपी हमने बना ली है, ये देखिए। लेकिन अभी हम इसकी गोलियां नहीं बनाएंगे, क्योंकि ये अभी काफ़ी गर्म है। अभी हम इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं। मिक्सचर हमारा ठंडा हो चुका है। अब हम इसकी गोलियां बनाएंगे। हमें मीडियम साइज़ की गोलियां बनानी है। देखिए इस तरीके से हम अपनी सारी गोलियों को बना लेते हैं। देखिए फ्रेंड इस तरीके से हम सारी गोलियों को बना लेंगे। फ्रेंड अगर ये आप सर्दियों में बच्चों को खिला देंगे तो उनसे सर्दियाँ दूर रहेंगी, सर्दी दूर रहेगी। और यकीन मानिए अगर आप बच्चों को ये खिला देंगे तो वो बार बार मांगेंगे खाने के लिए। ये खाने में इतनी टेस्टी लगती है, बिल्कुल टॉफ़ी की तरह। बच्चों को तो ये कैंडी पसंद आएगी ही आएगी और बड़ों को भी ये काफ़ी पसंद आएगी। खाने में भी ये कैंडी बहुत अच्छी लगती है और बहुत ही फ़ायदेमंद है। फ्रेंड हमने अपनी कैंडी को बनाकर रेडी कर लिया है, ये देखिए। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा बना सकते हैं। हमने आपको यहाँ पर बनाने का आइडिया बताया है। और एक चीज़ हम आपको और भी बता देंगे, यहाँ पर हमने बूरा लिया है। कैंडी को हम बूरे में पूरी तरीके से ऐसे लपेट लेंगे, ये देखिए, जिससे कि ये दिखने में बहुत अच्छी हो जाएगी और आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं लंबे समय तक। ये देखिए फ्रेंड हमने बूरे में इसको लपेट लिया है।
इससे क्या होता है कि अगर आप लंबे समय तक रखना चाहते हैं इसको, तो ये काफ़ी समय तक टिक सकता है। ये देखिए बिल्कुल ड्राई हो चुका है, बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है, ये देखिए। ये देखिए, बिल्कुल भी एक भी कैंडी नहीं चिपक रही है। तो फ्रेंड आप भी इस तरीके की कैंडी सर्दियों में खूब बनाएँ और खूब मज़े से खाएँ। तो फ्रेंड अगर आपको हमारी अदरक कैंडी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।